आज हम जानेंगे ड्राई कफ और वेट कफ के लिए सबसे सही दवाई। ड्राई कफ सिरप। जब खांसी में बलगम नहीं है, सिर्फ इरिटेशन है और बार बार सूखी खांसी आती है तो हमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फन लेनी चाहिए। ये खांसी को दबाती है जिससे हमारी खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। इसको आप 2 ढक्कन 2 बार ले सकते हैं। अगला है हमारे पास वेट कफ का। जब खांसी में बलगम आता है, इसमें एम्ब्रोक्सल गैफेंसिन टर्बुटालाइन हम ले सकते हैं जो बलगम को बाहर निकालते हैं। आप अगर गलती से ड्राई कफ में वेट कफ लेते हैं तो बलगम और अंदर जा सकता है। कन्फ्यूज़न ख़त्म करें ड्राई कफ दबाने के लिए और वेट कफ बाहर निकालने के लिए। राइट सिरप राइट रिलीफ। चलिए अपनों और अपने का ध्यान रखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।